आज एक न्यू प्रिंटर आया है। इसका मॉडल नंबर है HP M126NW। NW का मतलब है नेटवर्क वायरलेस प्रिंटर। तो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसके अंदर क्या है। बेटा क्या बेटा है, ये पावर कट है। ये प्रिंटर और इसके अंदर है कुछ यूजर मैनुअल, कैसे यूज करना है। और ये अंदर मिल गया सीडी इंस्टॉल करने के लिए। ओके, इसको निकाल देते हैं। इसको निकाल देते हैं। स्कैनर है, ये स्कैन कर सकते हैं। और ये जो है ये अगर सेट करना पड़ता है। और ठीक है, स्कैनर है, स्कैनर उठाएंगे तो अंदर में कुछ स्ट्रिप मिलेंगे, इसको निकालना पड़ता है। कुछ स्ट्रिप लगा हुआ है। इस प्रिंटर से प्रिंट कर सकते हैं, स्कैन कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं। निकालेंगे ऐसे, तो कुछ है ऐसे, इसको निकाल देंगे। और इस पे एक लॉक लगा हुआ है, इसको खोलेंगे और एक
ये स्ट्रिप लगा हुआ है, इसको खींचेंगे तो बाहर आ जाएगा। ये देखिए बाहर आ गया। इसके बाद जो इसको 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 अच्छी तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने से प्रिंटिंग क्वालिटी अच्छी मिलती है। तो हमारा प्रिंटर रेडी हो गया। और इसके बाद कंप्यूटर से कनेक्ट करना है यूएसबी से, और सीडी को डाल के इसको ड्राइवर को इंस्टॉल करना है। इसके पीछे दिखेंगे तो ये पावर कट यहाँ पर लगाना। ये पोर्ट है लैंप केबल के लिए, और ये पोर्ट यूएसबी पोर्ट के लिए।